نحمده ونصلي على رسوله الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل لي وزيرا من أهلي اللهم فقهنا في الدين رب زدني علما اللهم إني أسألك علما نافعا رزقا طيبا وعملا متقبلا آمين ثم آمين شرع أربعين نبوي حديث نمبر 13 تكميل إيمان عن أبي حمزة أنس بن مالك رضي الله عنه خادم رسول الله صلى الله عليه وسلم عن النبي صلى الله عليه وسلم قال لا يؤمن أحدكم حتى يحب لأخيه ما يحب لنفسه رواه البخاري آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے خادم حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت سے ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لا یؤمنو نہیں وہ ایمان لاتا احدکم تم میں سے کوئی ایک کب حتی یہاں تک کہ یحب وہ محبت کرے وہ پسند کرے لی اخی ہی واسطے اس کے بھائی کے ما یحب لنفسہ ہی جو وہ پسند کرتا ہے محبوب رکھتا ہے واسطے اس کی اپنی جان کے بہت ہی چھوٹی سی لیکن جامع سی اور بہت ہی ایک امپورٹنٹ اور بہت اہم پیغام دینے والی حدیث ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرما دیا لا یومنو یعنی جب تک تم یہ عمل نہیں کرتے تمہارا ایمان مکمل نہیں ہوتا دہرا لیجئے ہمارا سب سے قیمتی خزانہ کیا ہے ہمارا ایمان قیمتی خزانہ ایمان ہے اور سب سے اہم اساسہ اور سب سے امپورٹنٹ چیز ہر کلمہ گو کے لیے کیا چیز ہے اس کا ایمان ہے کیونکہ یہ ایمان ہی ہے جو بری موت سے بچاتا ہے جو قبر کو روضۃ الجنہ جنت کے باغوں میں سے باغ بنائے گا یہ ایمان ہی ہے جو قیامت کے دن کی گھبراہٹوں سے بچائے گا یہ ایمان ہی ہے جو حشر کے دن کی پریشانیوں اور ذلتوں اور رسوائیوں اور مشکلات سے بچائے گا عرش الہی کے سائے میں جگہ کا ذریعہ بنے گا آسان حساب بھی کیسے ہوگا ایمانی کی وجہ سے ہوگا اور کل صراط پر نور بھی یہ ایمان ہی بنے گا جہنم سے نجات اور جنت کے قصور کا ذریعہ بھی ایمان ہی بنے گا تو لہٰذا ایک کلمہ گو کے لیے تو پھر سب سے اہم چیز کیا ہے اپنے ایمان کی حفاظت اپنے ایمان کی حفاظت جو ہے وہ سب سے زیادہ امپورٹنٹ ہے کہ زندگی میں بھی اور موت کے بعد کے جو سارے مرحلے ہیں اس میں سب سے زیادہ چیز جو آسانی کا ذریعہ اور وجہ بنے گی وہ ایمان ہے تو لہٰذا اس ایمان کو حاصل کرنا اس ایمان کو بڑھانے کی کوشش کرنا اس ایمان پر ثابت قدم اور سٹیڈ فاسٹ رہنا اور اس ایمان کی حفاظت کرنا یہ پھر اس لیے سب سے زیادہ اہم اور سب سے زیادہ ضروری کام ہے تو اس حدیث میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک فیکٹر اور ایک کریکٹرسٹک اور ٹیمپرمنٹ بتایا ایک مسلمان کا کہ جب تک وہ یہ رویہ اور یہ انداز نہیں اپناتا اس کا ایمان مکمل نہیں ہوتا اور وہ عمل کیا ہے کہ تم اپنے مومن بھائی کے لیے بھی وہی پسند نہ کرو جو تم اپنے لیے پسند کرتے ہو ایمان کا تعلق محبت کے ساتھ بہت گہرا ہے محبت کے پیمانے وہ ایمان کو ہم اپنے ایمان کو سیس کرنے کے لیے کہ ہمارا ایمان کیسا ہے اور ایمان کا درجہ کیا ہے اور ایمان کو درست کرنے کے لیے اور بڑھانے کے لیے محبت کے پیمانوں کو کریکٹ کرنا اور محبت کی جو ترجیحات ہیں جو پرائیورٹیز ہیں ان کو بھی کریکٹ کرنا اپنے ایمان کو بچانے اور ایمان کو بڑھانے کے لیے ضروری ہے دہرا لیں ایک مومن کے ایمان کی سب سے پہلی علامت کیا ہے کہ وہ سب سے زیادہ محبت کس سے کرتا ہے قرآن میں آتا ہے والذین آمنوا اشد حب للہ مومن تو وہ ہے جو اللہ کی محبت میں سب سے زیادہ شدید ہے
अल्लाह की मोहब्बत जब तमाम मोहब्बतों पर गालिब नहीं होगी, अल्लाह को राजी करने का शौक, उसकी नाराजगी से बचने का शौक, उसकी अताअत का शौक, उसकी फरमा बरदारी का शौक, बाकी तमाम को राजी करने के शौक से जब तक निजादा नहीं होगा, तब तक क्या है, तब तक ईमान मुकम्मल है। फिर हमने हदीस बहुत दफा आपने सुनी है कि आपने फरमाया कि तुम में से किसी का ईमान उस वक्त तक पूरा नहीं होता जब तक आपने फरमाया मैं उसको सबसे ज्यादा महबूब ना हो जाऊं। गोया अल्लाह की मोहब्बत के बाद मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत जब तक तमाम मोहब्बतों पर गालिब नहीं होती, हदीस को सीखने, हदीस को समझने, सुन्नत को अपनाने, सुन्नत के मुताबिक अपनी जिंदगी का रंग भरने, सुन्नत के मुताबिक अपने रवैयों को बदलने की जौक और शौक जब तक बाकी तमाम चीजों से ज्यादा नहीं, तब तक ईमान मुकम्मल नहीं। फिर तरजीहात में हदीस में यह भी आया कि आपने फरमाया कि तुम में से किसी का ईमान उस वक्त तक भी मुकम्मल नहीं है जब तक कि तुम्हारा नफ्स, नफ्स क्या होता है, हमारा दिल, हमारी ख्वाहिशात, हमारी तमन्नाएं, हमारी आरजुएं, हमारी तमन्नाएं, हमारी डिजायर, हमारी ख्वाहिशात, जब तक तुम्हारा नफ्स उस चीज के ताबे ना हो जाए, ओबीडियंट ना हो जाए, उसकी फरमा बरदारी ना करने लगे जो मैं देकर भेजा गया हूं, वही बातें कुरान और हदीस की फरमा बरदारी नहीं होगी तो तुम्हारा ईमान मुकम्मल नहीं होगा। और यहां पर अब वहां पर हमें पैमाने पता चले, अल्लाह अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और कुरान जो है वो तरजीह में और मोहब्बत में जब सबसे ज्यादा होगा तब ईमान पूरा होगा, और उसके बाद अब अगली तरजीह मोमिनों से मोहब्बत। तुम्हारा ईमान तब पूरा होगा जब तुम किससे मोहब्बत करोगे, जब तुम मोमिनों से मोहब्बत करने लगोगे और मोमिनों और मुसलमानों के साथ तुम्हें सच्ची मोहब्बत और सच्ची उनके साथ तुम्हारा इखलास और खलूस वाला ताल्लुक होगा, तब तुम्हारा ईमान मुकम्मल होगा। अल्लाह सुब्हान व तआला ने कुरान में मोमिनों की सिर्फ जो है वो हम देखते हैं कि अल्लाह सुब्हान व तआला ने फरमाई है कि वो आपस में कैसे होते हैं, रुहमा बैनहुम। अल्लाह सुब्हान व तआला सूरह मोहम्मद में मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जो पैरोकार हैं और जो सहाबा इकराम हैं उनकी सिर्फ अल्लाह ने कुरान में बताई है कि वो आपस में कैसे होते हैं, अशिद्दाउल कुफार, काफिरों के ऊपर सख्त होते हैं लेकिन आपस में कैसे होते हैं, रुहमा बैनहुम, आपस में रहम करने वाले, मोहब्बत करने वाले, खैरखाई करने वाले, खलूस के साथ मामला करने वाले। तो लिहाजा बाहमी मोमिनों की जो बाहमी मोहब्बत है ना वो ईमान की तकमील का जरिया बनता है। अगर हम चाहते हैं कि हमारा ईमान अल्लाह के यहां मुकम्मल समझा जाए और अल्लाह के यहां हमारा ईमान काबिले कबूल हो जाए तो हमें आपस में मोहब्बत करनी चाहिए। और ये मोहब्बत किसकी खातिर होती है, जो मोमिन दूसरे मोमिन से मोहब्बत करते हैं वो अल्लाह की खातिर होती है, वो अल्लाह की खातिर की भी मोमिनों से मोहब्बत ईमान की तकमील का जरिया बनती है। जैसे वो हदीस है ना, मन अहब्बलिल्ला, जो अल्लाह की खातिर मोहब्बत करता है वो अब गजलिल्ला, वो किसी अल्लाह ही की खातिर बुगज रखता है, उसको किसी अपनी पर्सनल रीजन की वजह से या अपनी पर्सनल एनिमिटी नहीं होती, उसकी किसी से पर्सनल दुश्मनी नहीं होती। अगर वो किसी से खफा है, नाराज है, तो रूठा है, तो वो अल्लाह की नाफरमानी और अल्लाह की सरकशी की बुनियाद पर किसी से बुगज रखता है और किसी से दूर रहता है। वह आता लिल्ला, देता भी अल्लाह की खातिर अपना वक्त, अपनी सलाहियतें, अपने मशवरे, अपनी दुआएं, अपना सब कुछ देता भी अल्लाह की खातिर है। वह मन अल्लाह, किसी की मदद नहीं करता तो क्यों नहीं करता, क्योंकि वो क्या कर रहा होता है, अल्लाह ने कुरान में फरमाया ना, वला ताअवनु अलल इस्मि वल उदवान, गुनाह और जुल्म और ज्यादती के कामों में मदद ना करो, तो रोक कब लेता है अपनी मदद, अपनी मुआवनत, अपनी सपोर्ट, अपनी हेल्प रोक कब लेता है, हाँ वो रोक कब लेता है, जब वो अल्लाह की मोहब्बत की खातिर रोकता है, क्योंकि वो शख्स ऐसा काम कर रहा है कि जो अल्लाह की नाफरमानी का कर रहा है, तो फिर वो क्या करता है, वो अपना वक्त रोक लेता है, अपना माल रोक लेता है, अपनी सलाहियत, अपनी मुआवनत, अपनी हिफाजत उसके साथ रोक लेता है। तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया इसी शख्स ने अपना ईमान मुकम्मल किया। और आपको पता है कि मोमिनों की जो खालिसतन मोमिनों से मोहब्बत है वो कितना अल्लाह की खातिर मोहब्बत कितनी प्यारी सी चीज है कि हमें हदीस से पता चलता है कि कयामत के दिन अल्लाह सुभान व तआला की तरफ से एक ऐलान होगा कि आज कहाँ है वो लोग जो मेरी खातिर एक दूसरे से मोहब्बत करते थे, आज कहाँ है वो लोग जो मेरी खातिर एक दूसरे से मोहब्बत करते थे। और फिर ऐलान होगा, कुछ लोग उठेंगे, उन्हें कहा जाएगा तुम बिला हिसाब जन्नत में दाखिल हो जाओ। और हदीस के अल्फाज एक और जगह आते हैं कि अल्लाह सुभान व तआला फरमाते हैं कि वो लोग जो खालिसतन मेरी खातिर एक दूसरे से मोहब्बत करते हैं उन पर मेरी मोहब्बत वाजिब हो गई, फिर अल्लाह उनसे मोहब्बत करने लगता है जो अल्लाह की खातिर एक दूसरे से मोहब्बत करते हैं, उन पर मेरी मोहब्बत वाजिब हो गई जो मेरी खातिर एक दूसरे से मोहब्बत करते हैं। और अल्लाह की खातिर मोहब्बत तो वो है ना कि हदीस में आता है कि जो
हदीस का मफहूम है कि जब एक मोमिन किसी दूसरे मोमिन की मुलाकात के लिए या अयादत के लिए किसी दूसरे शहर के कोने की तरफ चल के जाता है तो हर कदम पर उसको 10 नेकियां और 10 गुनाहों की बख्शिश का वादा लिख दिया जाता है। ये वो बाहमी मोहब्बत है जिसको शरीयत और दीन इतना पसंद करती है, और वो मोहब्बत जो मोमिनों की मोहब्बत होती है वो तो अल्लाह और दीन की खातिर है ना। तो अल्लाह और दीन की खातिर मोहब्बत करने वालों से अल्लाह मोहब्बत करता है, उनकी मुलाकात जो वो अल्लाह की खातिर करते हैं और दीन की मोहब्बत की खातिर करते हैं उसकी वजह से हर कदम पर 10 नेकियां लिख दी जाती हैं, 10 गुनाहों की बख्शिश लिख दी जाती है। ये वो दर्जा और कितना वो प्यारी हदीस के अल्फाज हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जब तक एक मोमिन का हाथ दूसरे मोमिन के हाथ में रहता है, मुसाफा करना तो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत है ना, ग्रीट करना सलाम के साथ और फिर सलाम करने के बाद हाथ मिलाना, तो आपने फरमाया कि जब तक एक मोमिन का हाथ दूसरे मोमिन के हाथ में रहता है उसके गुनाह झड़ते रहते हैं, उसके गुनाह झड़ते रहते हैं। तो ये वो बाहमी मोहब्बत है जो हदीस यहां पर बयान कर रही है कि तुम्हारा ईमान उस वक्त तक मुकम्मल नहीं हो सकता जब तक तुम एक दूसरे से अल्लाह की खातिर मोहब्बत ना करने लगो। तो ये अल्लाह की खातिर मोहब्बत है और ये उसका दर्जा है। और फिर यहां पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया कि जब तक इस मोहब्बत का तकाजा क्या है, जाहिर है जब किसी से मोहब्बत होती है तो फिर उससे क्या होती है, उसे खैरखाही होती है, उससे खलूस होता है, उससे खैरखाई होती है, उसकी भलाई का इरादा होता है। तो ये वही मोहब्बत का तकाजा है कि जब तुम किसी से पुरखलूस मोहब्बत करोगे तो फिर तुम क्या चाहोगे, उसके लिए भलाई चाहोगे, उसके लिए खैर चाहोगे, उसका बुरा नहीं चाहोगे, उसकी बही खा नहीं होगी, उसके खैर खा हो जाओगे। तो यही वो खैर खाई का तस्वुर बताया जा रहा है कि अल्टीमेट खैर खाई ये है। तो हमने ईमान की तकमील के लिए मोमिन की अल्टीमेट खैर खाई ये कर सकते हो कि जो तुम अपने लिए चाहते हो वही तुम उसके लिए पसंद करो, वही तुम उसके लिए पसंद करो। इसके अलावा भी कितनी हदीस में उस्ताद अहमद में हदीस है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया ला यबलुगुल अब्द, कि कोई बंदा वो नहीं पहुंचता कहां पर ईमान की हकीकत में, यहां तक के वो अपने हमसाये के लिए भी वही महबूब रखे जो वो अपने लिए रखता है, यहां तक कि वो अपने हमसाये के लिए भी वही महबूब रखे जो वो अपने लिए रखता है। और आपको बताया कि हमसाये 40 घर तक है, और वो जो हदीस है वो बिल्कुल इसी के मुताबिक है ना कि आपने फरमाया कि तुम में से किसी का ईमान उस वक्त तक पूरा नहीं होता अगर वो खुद पेट भर के सो जाए और उसका हमसाया भूखा सो जाए। तो क्या हम अपने लिए भूखा सोना या अपनी औलादों के लिए भूखा सोना पसंद करते हैं? ये हदीस बिल्कुल उसी पैमाने पे आ जाती है ना कि हम क्या खुद चाहेंगे कि अपने लिए चाहेंगे कि हमारे घर में रात को खाना ना हो और हमारे घर में फाका हो या हमारी औलाद या हमारे अहले खाना भूखे सोए। तो अगर हम अपने और अपने अहले खाना के लिए ये पसंद नहीं करते तो हमें अपने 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 हमसायों के लिए भी ये पसंद नहीं करना, हमें अपने हमसायों के लिए भी ये पसंद नहीं करना। हम अपने लिए और अपने घर के अंदर क्या शर फितना फसाद लड़ाई झगड़ा पसंद करते हैं या अपने अहले खाना को अपने हाथों से या अपनी किसी चीज से नुकसान देना पसंद करते हैं? नहीं पसंद करते। इसीलिए हदीस के अल्फाज वो आते हैं ना, आपने फरमाया वल्लाहु ला युमिन, आप एक महफिल में और आप कसम खा के फरमा रहे हैं कि कसम है खुदा की वो शख्स ईमान ही नहीं लाता। आपने 3 दफा कसम खा के फरमाया कसम मैं अल्लाह की वो शख्स ईमान ही नहीं लाता। 3 दफा जब आपने फरमाया तो सहाबा इकराम ने पूछा मान या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप किसके बारे में पूछ रहे हैं कि वो ईमान नहीं लाता? आपने फरमाया अल्लाह जी, वो शख्स जो कि जिसके शर से उसका हमसाया महफूज नहीं है। क्योंकि हम में से कोई अपने घर में शर और फितना फसाद फैलाना चाहता है? नहीं चाहता। तो इसी तरह हम अपने हमसाये के घर में अगर फितना फसाद और शर अपनी तरफ से किसी शक्ल से पहुंचा रहे तो क्या ख्याल है, ईमान मुकम्मल नहीं है। और जब ईमान मुकम्मल नहीं है तो दोनों हदीस बिल्कुल इसी से रिलेट करती हैं। इसी तरह एक और हदीस में आता है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत अबू हुरैरा रजी अल्लाह तआला को ताकीद फरमाई कि जो अपने लिए पसंद करते हो दूसरों के लिए भी वही पसंद करो, जो अपने लिए पसंद करते हो दूसरों के लिए वही पसंद करो। लिहाजा अब इसको तो आपने चुप करवा सकते, जज़ाकअल्लाह सॉरी, मुझे इसको साइलेंट करना ही नहीं याद रहा। बहरहाल आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक और हदीस में हजरत माज बिन जबल रजी अल्लाह तआला ने फरमाया कि या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सबसे अफजल अमल कौन से हैं, बहुत टॉप ऑफ द लाइन सबसे अफजल अमल कौन से हैं? तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अफजल अमल ये कि तू जो अपने लिए पसंद करते है वही तू दूसरों के लिए पसंद कर। मतलब जब तक हमने ये हदीस नहीं सुनी होती हमें इस प्रायोरिटी और इस प्रेफरेंस का इतना एहसास ही नहीं होता कि अगर दूसरों के लिए हम वो पसंद नहीं करेंगे जो हम अपने लिए पसंद करते तो ना ईमान मुकम्मल है, ना दीन मुकम्मल है, और ना ही अफजल अमल के जो है वो करने वाले। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया ये कि तू अपने लिए जो पसंद करता है वही दूसरों के लिए पसंद कर और अच्छी बात कह वरना खामोश रह।
अच्छी बात, ये अफजल अमल में से कुछ अमल जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक और जगह एक और सहाबी को पूछा कि क्या तू जन्नत में जाना चाहता है? क्या खाली हम सभी जाना चाहते हैं? क्या तू जन्नत में जाना चाहता है? तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से उन्होंने फरमाया, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मुझे जन्नत में जाने का नुस्खा बताएं। आपने फरमाया, फअहब्ब ली अखीकी मा तुहिब्बु लिनफ्सिक, अपने भाई के लिए वही पसंद किया कर जो तू अपने लिए पसंद करता है। जन्नत में जाने का तरीका, अफजल अमल, ईमान की तकमील, दीन की तकमील कब होगी? जब हमारी जिंदगी की तरजीह और प्रेफरेंस और प्रायोरिटी क्या होगी कि जो हम अपने लिए पसंद करते हैं वही अपने मुसलमान और मोमिन भाइयों के लिए पसंद करें। अगर आप देखें और अगर आप गौर करें ना, तो कुरान की एक एक आयत और हदीस की तालीमात ऐसी है कि इनमें से एक पर अमल कर लिया जाए तो दुनिया आखिरत बदल जाती है, हालत कैफियत रवैये सब कुछ बदल जाते हैं, और अगर एक को छोड़ दिया जाए तो बहुत कुछ बिगड़ जाता है और बहुत कुछ खराब हो जाता है। ये एक हदीस है और ये एक हदीस में एक तरजीह जामियत से बताई गई है, लेकिन आप देखेंगे कि सिर्फ इस एक हदीस पर अमल करने से क्या है, इंसान के अखलाक, उसके मामलात, उसके रवैये, उसकी जिंदगी में अदल, उसकी जिंदगी में जुल्म, ज्यादती, हर चीज का खात्मा हो जाता है। हो जाता है कि नहीं हो जाता? एक हदीस है, बाकी दीन तो सारा सेट साइड, बाकी तो हदीस की सारी तालीमात एक साइड पे। अगर सिर्फ इंसान जिंदगी में अपना ये एक अमल अपना ले कि मैंने अपने मुसलमान भाइयों के लिए वही पसंद करना है जो मैं अपने लिए करती हूं, तो मैं आपको बताऊं सारी चीजें ठीक हो जाएंगी। अखलाक दुरुस्त हो जाएंगे कि नहीं हो जाएंगे? अखलाक, क्या हम अपने लिए चाहते हैं कि हमारा कोई मजाक उड़ाए? क्या हम चाहते हैं कि हमारी कोई गीबत करे, हमें कोई बुरे नाम से पुकारे, हमारा कोई इस्तेहजा करे? क्या हम चाहते हैं कि हमारे साथ ही कोई हो, या हमारी कोई इज्जत और हमारी कोई आबरू जनी करे, या हमें कोई मजाक उड़ा के, हमारा ठट्ठा उड़ा के, हमें तनकीद करा के करके हमारे पीछे हमारी बैक बाइटिंग करे? या क्या हम चाहेंगे कि हम पर कोई तोहमत या इल्जाम लगाए? तो जब हम अपने लिए नहीं चाहेंगे, तो अगर सिर्फ इस एक हदीस पर अमल कर लें तो क्या ख्याल है, दूसरों का मजाक उड़ाना या तनकीद करनी या बोहतान लगाना या तोहमत लगाना या किसी की चुगली करनी या गीबत करनी फिर क्या मुमकिन रह जाएगी? सारी की सारी बद अखलाकियां खत्म हो जाएंगी कि नहीं खत्म हो जाएंगी? सारी की सारी वो जो जबान के फितने हैं, वो हदीस में क्या आता है, मुस्लिम कौन होता है? मुसलमान वो है जो अपनी जबान, अपने हाथ और अपनी जबान के शर से दूसरे मुसलमानों को, इस्लाम भी तभी मुकम्मल, ईमान भी तभी मुकम्मल। सिर्फ अगर अपने ईमान की हिफाजत के लिए हम इस एक हदीस पर अमल करेंगे तो जबान के सारे फितने जिंदगी में से निकल जाते हैं कि नहीं? नॉन ऑफ अस इज गोइंग टू लाइक के हमारी बेटी की कोई तहकीर करे या हमारी बेटी के ऊपर कोई इल्जाम लगाए। क्या हम चाहते हैं तो हम किसी के बेटे के ऊपर इल्जाम लगा सकते हैं? आप मुझे खुद ही बताएं, क्या खाली सारी बदखलाकियां खत्म हो गई इस एक हदीस पर अमल करने से? अच्छा, उसके बाद जुल्म और ज्यादती। जिंदगी में लोग कितनी कितनी जुल्म और कितनी कितनी ज्यादतियां कर जाते हैं, हम तल्फियां कर जाते हैं किसी की कोठी के ऊपर, किसी की जमीन के ऊपर, किसी की विरासत के ऊपर, गासबाना कब्जा बन करके हाकिम बन के बैठ जाते हैं। लेकिन अगर सिर्फ इस हदीस पर, बाकी शरीयत के अहकामात छोड़ दें कि विरासत दो, ये करो, ये ना करो, वो करो, सारा कुछ छोड़ दें, अगर सिर्फ इस एक हदीस पर अमल किया जाए तो मुझे बताएं सारी जुल्म, ज्यादतियां, तल्फियां, नाइंसाफियां खत्म हो नहीं जाती? क्या क्या एक मां या एक बाप ये चाहेगी कभी कि उसकी वफात के बाद उसका बेटा, उसकी बेटी को उसकी विरासत ना दे? क्या कोई चाहता है कि हमारी बेटी को हमारे भाई, हमारे बेटे जो है उसका विरासत का हिस्सा ना दें? एक खातून अपनी बेटी के लिए तो कभी भी नहीं चाहती, उसका तो दिल होगा कि मेरे बेटे जो है वो मेरी बेटी को, मेरी लाडली को उसका हिस्सा दे। लेकिन जब वो अपनी जिंदगी में अपने शोहर को पट्टियां पढ़ा के या अपना कोई ऐसा मामला करके अपनी नंद का हिस्सा मरवाती है या तरीके सिखाती है, तो मुझे बताएं क्या वो ये सोचती है? क्या वो ये सोचती है? अपने बच्चों की विरासत का हक मारते, लोगों की विरासत का हक मारते हुए, अपने यतीम भतीजे भतीजियों की विरासत का हक मारते हुए तो लोग नहीं सोचते? क्या वो सोचते हैं कि अल्लाह कुरान में यही कहता है ना, क्या तुम चाहोगे कि तुम्हारे यतीम बच्चों के साथ ये मामला किया जाए? हर जुल्म, हर ज्यादती, हर हक तलफी का खात्मा हो जाता है अगर हम सिर्फ इस हदीस पर ही अमल करने लगे। आज अदल की कितनी कमी है, कितनी कमी है। आप देखें कि अगर हम देखें तो मसलन अगर आप यही मिसाल देखें कि क्या क्या कोई एक खातून ये चाहेगी कि उसकी उसकी बेटी की सास उसकी जिल्लत और रुसवाई करे, या उसके साथ तलखी या बदमिजाजी करे, या उसके साथ उसके घर के अंदर उसकी जिंदगी मुश्किल हो जाए, या उसकी जिंदगी ये झीलन बन जाए?
कोई माँ चाहती है कि उसकी बेटी के साथ ऐसा हो? तो जब कोई माँ ये नहीं चाहती कि उसकी अपनी बेटी के साथ ऐसा हो, तो अपने घर में ब्याह के लाई हुई अपनी संतन की बेटी के साथ करना क्या उसके लिए मुमकिन रहेगा जब वो इस हदीस पर अमल करेगी? नहीं रह जाता ना। ये हदीस की जामईयत है और ये हदीस और कुरान की आयात का कमाल है कि एक हुक्म इतना अनमोल है और एक एक हुक्म जो है वो इतना गहरा पैगाम रखता है कि सिर्फ उस एक अमल को अपनाने से सारी जिंदगी बदल जाती है और उस एक अमल और उसकी तरजीहात को छोड़ने से सारी जिंदगी जो है वो उधड़ के बिगड़ के रह जाती। मसलन अगर आप देखें तो कोई शख्स क्या ये चाहता है कि हम भूखे रहें, हम नंगे रहें? हाँ, आज खिदमत खल्क की कितनी कमी है। माशरे के कमजोरों, बीमारों, फकीरों, मोहताजों को कोई अटेंड नहीं करता एंड नोबडी इज लीस्ट बॉदर्ड। लेकिन अगर हम उस सतह पर देखें तो ये सारी खिदमत खल्क और ये सारा कुछ कब शुरू हो जाए? हम चाहते हैं कि हम भूखे रहें या हमारे बच्चे प्यासे रहें या हमारे बच्चे गंदा पानी पिए या हमारे बीमार, हमारे घर के बीमार जो है वो बीमारियों में दवाओं के बगैर तड़पते सिसकते रहें? तो जब हम अपने लिए नहीं चाहते तो अपने माशरे के मुसलमान भाइयों के लिए भूख प्यास उनकी उनके गंदे पानी और उनकी दवा उनकी इलाज के बगैर उनकी जिंदगियों में तड़पना सिसकना हम कैसे पसंद कर सकते हैं? ये जो आज खिदमत खल्क में कमी है अगर सिर्फ इस हदीस पर अमल कर लिया जाए तो क्या ख्याल है वो सारा कुछ खत्म नहीं हो जाता? ये जो बेखबरी है, दिलों की सख्ती है, दिलों की तंगी है, हम अपनी जिंदगी में अपना माल लुटा लुटा के उड़ा उड़ा के क्या हम में से कोई ये चाहेगा कि हम बीमार हों और हमारी यादत को कोई ना आए? बताएं, क्या हम चाहेंगे कि हम बीमार हों और हमारी यादत को कोई ना आए? बीमारी हल्की सी आती है तो कितना दिल करता है कि कोई हमें पूछे। दुख हल्का सा आता है तो हमारी हमारे दुख में हमारी कोई खबरगिरी करे, हमारे कोई आंसू पूछे। तो दिस इज टीचिंग। कितना गहरा मफहूम और कितना गहरा पैगाम है इस हदीस का। और फिर अगर आप देखें तो इसमें हर क्या हम चाहेंगे कि हमारे बच्चे के स्कूल का दाखिला या उसकी नौकरी का मेरिट जो है वो कोई सिफारिश के ऊपर? नहीं चाहेंगे ना। हम कभी भी नहीं चाहेंगे कि अगर हमारा बच्चा कैपेबल है और बासलाहियत है तो कोई दूसरा शख्स सिफारिश करवा के, रिश्वत करवा के हमारे बच्चे का हक मार दे। तो जब हम अपने बच्चे के लिए ये पसंद नहीं करते तो खुद सिफारिश और रिश्वत करवा के अपने नकम्मे बच्चे को वहां पे लगवाकर किसी का हक मारना हमें अच्छा लगेगा? अगर सिर्फ ये एक हदीस हम अपनी जिंदगी में राइज कर लें तो हमारे अखलाक सुधर जाएं, हमारे मामलात सुधर जाएं, हमारे रवैयों में हुस्ने अखलाक आ जाए, हुस्ने मामलात आ जाए, हमारी जिंदगियों में से जुल्म का खात्मा हो जाए, फितने फसाद का खात्मा हो जाए, ना इंसाफी का खात्मा हो जाए। एक एक खातून माँ बहसियत सास वो चाहेगी कि उसका दामाद उसके साथ बदसलूकी और बदतमीजी करे या उसके हकूक में कमी करे? तो जब वो अपने दामाद से ये एक्सपेक्ट नहीं करेगी तो वो फिर अपने समधन के दामाद से ये एक्सपेक्ट कैसे करेगी? ऐसे है कि नहीं है? ये सारी जिंदगी के मामलात और ये सारी जिंदगी के शोबे जाएंगे बिल्कुल वैसे जैसे अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कुरान में फरमाया ना, इन्नमल मोमिनूना इख्वा। मोमिन क्या होते हैं? वो तो आपस में भाई भाई है। और अल्लाह सुब्हान व तआला ने हदीस के जरिए हमें बताया कि मुसलमान भाईचारे का ताल्लुक क्या है, कि मुसलमानों का तो बिल्कुल सारे ग्रोह और उम्मत के मुसलमानों के साथ बिल्कुल वही ताल्लुक है जो सर का जिस्म के साथ है। कि अगर जिस्म के किसी हिस्से में दर्द होता है तो क्या महसूस करता है? सर उस दर्द को महसूस करता है। और मुसलमान तो एक ईंट की तरह है, एक दीवार की तरह है जिसमें सब ईंटें हैं और वो सारे उसको तकवीयत देके आपस में इत्तेहाद देती है। तो यही वो तसव्वुर है जो हमें हदीस समझा रही है कि तरजीहात में मोहब्बत में सबसे ज्यादा गालिब अल्लाह की, उसके बाद मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और कुरान की मोहब्बत, और फिर उसके बाद मोमिनों की मोहब्बत। और मोमिनों की मोहब्बत का तकाजा ये है कि फिर उनसे खैर खाही की जाएगी। और मोमिनों की खैर खाही का सबसे तरीका अद्दीन व नसीहा, दीन खैर खाही का नाम है। और खैर खाही का सबसे बड़ा मतलब और पैगाम यही है कि तुम दूसरे के लिए वो ही चाहो जो तुम अपने लिए चाहते हो। बस इसको समराइज कर लीजिए कि जो शख्स इस एक हदीस पर ईमान लाएगा उसके अखलाक का बिगाड़ भी खत्म, उसने अखलाक का मामला होगा, उसने सलूक का मामला होगा, उसकी जिंदगी में से जुल्म भी निकल जाएगा, ज्यादती भी निकल जाएगी, नाइंसाफी भी निकल जाएगी, हक तल्फी भी निकल जाएगी, और वो अल्लाह का फरमा बरदार बन के उसने सलूक के साथ, उसने अखलाक के साथ, उसने मामलात के साथ इंसाफ अदल और आजी के साथ अपने मामले करके रब को भी और रब के बंदों को राजी करने में कामयाब जाएगा।
अल्लाह सुब्हाना ताला हमें एक एक हदीस को गहराई से समझने और अपनी जिंदगी में हकीकी शक्ल में राइज करने की तौफीक अता फरमा। रब्बना ला तुज़िग़ क़ुलूबना बादा इज़ हदैतना व हब लना मिन लदुनका रहमा इन्नका अन्तल वहाब। सुब्हानकल्लाहुम्मा व बिहमदिका नश्हदु अन ला इलाहा इल्ला अन्ता नस्तग़फिरुका व नतूबु इलैक। सुब्हाना रब्बिका रब्बिल इज़्ज़ति अम्मा यसिफून व सलामुन अलल मुरसलीन वल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। आमीन सुब्बामीन।